दोस्तों वोल्वो कंपनी ने 90 लाख की ट्रक को रिमोट कंट्रोल बनाया और इस रिमोट कंट्रोल को 4 साल की सोफी नाम की बच्ची को दे दिया। बच्ची ने इस ट्रक को बिल्कुल एक टॉय की तरह चलाया, यहाँ तक इस ट्रक को एक बार पलटा भी दिया। एंड जैसे ही ट्रक सीधा हुआ उसने ट्रक को एक बार घर में ही घुसा डाला। लेकिन सवाल यह उठता है कि वोल्वो कंपनी ने ऐसा किया ही क्यों? गजब की जानकारी देंगे, इसीलिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। असल में जब वोल्वो कंपनी ने इस ट्रक को लॉन्च किया था तो उन्होंने कहा कि यह हमारा अब तक का बनाया हुआ सबसे मजबूत ट्रक है। इसी की टेस्टिंग के लिए उन्होंने एक तोड़ फोड़ वाला सेट तैयार किया और बच्ची को रिमोट कंट्रोल इसलिए दे दिया कि कोई ये ना कहे कि यह ट्रक को अपने हिसाब से चलाया गया है। और बच्ची ने भी इस ट्रक को चलाकर दुनिया के सामने वोल्वो कंपनी की इस ट्रक को मजबूत साबित कर दिया। बाय द वे, आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।